केला भाई सिनेमैटिक शॉट्स तो ले ले धीरे तो गाइस अब मैंने बाइक दे दी है यहाँ पे सर्विस के लिए। भाई एक ये भी टैलेंट है। गुड मॉर्निंग। सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय व्लॉग चैनल इन अनदर फ्रेश व्लॉग। सो आई होप आप सब बढ़िया ही होंगे और बढ़िया ही रहना। सो गाइस अभी मेरे को करवानी है कि सर्विस अपनी। सो बस मैं घर से निकल रहा हूँ बाइक की सर्विस करवाने के लिए। और एक फ्रेंड मिलेगा मेरा, स्कूल फ्रेंड, जिसका नाम है आर्यन। और बाकी उदय, जिसको आपने वीडियो में देखा होगा, वो भी मिलेगा शायद, उसका कंफर्म नहीं देखती है। सो गाइस अब मैं पहन रहा हूँ ये वाली जैकेट। ये वाली जैकेट मुझे मिली थी, जो मेरी राइडिंग जैकेट थी उसके साथ मिली थी ये लाइनर। तो मैं लाइनर पहन के जा रहा हूँ क्योंकि शाम हो जाएगी, आते आते ठंड हो जाएगी, तो इसलिए अब मैं ये वाली जैकेट पहन रहा हूँ। सो गाइस तुम्हारा भाई रेडी हो चुका है। सो अब ना यार, मेरे को सबसे बड़ा होता है कि हेलमेट कौन सा चूज़ करूँ, क्योंकि दो हेलमेट है। अगर मेरे पास एक हेलमेट होता तो होता कि भाई मैं ये वाला हेलमेट पहन लूँ। सो गाइस अब दो हेलमेट है तो इसमें से देखना पड़ता है कि यार कौन सा हेलमेट पहनूँ। सो आज मैं डिसाइड कर रहा हूँ, आज मैं पहन के जाऊँगा अपना एक्सॉर वाला हेलमेट, जो कि थोड़ा मस्त लगता है बाइक पे। तो अब इसको निकालते हैं और इसको हम ये वाला पहनेंगे, हम अपना एक्सॉर वाला हेलमेट, जो मैंने बाइक के साथ अलग से परचेज़ करा था। अब इसको पहन, अब हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। मतलब अनबॉक्सिंग तो हो ही चुकी है। सो इसे यार मैं बैग में ही रखता हूँ क्योंकि स्क्रैच वगैरह ना पड़ जाए, और अच्छे से सेफ्टी में रखता हूँ। ये मेरा बहुत प्यारा और सेक्सी सा हेलमेट है। ये है मेरा शार्क स्टाइल, और इसकी फ्रंट कुछ ऐसी है। सो गाइस मैं पहुंचा अंचल प्लाजा, और अब ये मिल गया मेरा दोस्त, हमारा स्कूल का दोस्त। क्या हाल है? बचपन का। क्या हाल है भाई? व्लॉगिंग चल रही है बढ़िया। सो गाइस अब हमारा यहाँ का काम ख़त्म है। अब हम जा रहे हैं बाइक सर्विस देने के लिए, और उसके बाद एक और है, उदय मिलेगा, फिर चलेंगे। चोपड़ा साहब, तू कहाँ गायब है इतने दिनों से? भाई मैं अपनी दुनिया में था। अपनी दुनिया में एस्थेटिक हो गए, एस्थेटिक लोग, मैसी हेयर वाले। इतना सा होता था तो पहले छोटा सा एकदम, अब बड़ा हो गया। तो गाइस अब मैं आ चुका हूँ चिराग दिल्ली, जो कि अब सर्विस करवानी है बाइक की। यहीं से अब देखता हूँ शोरूम यार किस साइड है। या हीरो के सर्विस सेंटर, अब यहाँ से करवानी है बाइक सर्विस। तो गाइस अब मैंने बाइक दे दी है यहाँ पे सर्विस के लिए, और टाइम लगेगा। बाकी अब हम जा रहे हैं कहीं और। सो गाइस अब हमें लेने आया है यहाँ पर उदय, और अब हम यहाँ से जा रहे हैं इसके घर पे सामान वगैरह रखने। फिर अब हमें जाना है, कहाँ जाना है? मॉल जा रहे हैं अभी हम। अरे मुझे एक चीज़ याद आई, जब हम स्कूल में होते थे तब भी तो बीच में बैठता था, अब तो देख बड़ा हो गया और अभी भी तो बीच में बैठा है। तो गाइस अब हमारे साथ हो गया छोटा सा पोपट। केबल भूल आया बाइक में, क्योंकि यार वहाँ पे ना हमारी सर्विस जहाँ हो रही थी, वहाँ हो रही थी हमारी भैंसबाजी इंजन ऑयल के पीछे। तो हम जा रहे हैं केबल लेने। मेरे पास सिर्फ एक ही केबल है, वही मैं कार में यूज़ करता हूँ और वही मैं बाइक में यूज़ करता हूँ। वहाँ प्रैंक हो रहा था गाइस, अब देखो यहाँ कैमरा लगा हुआ है। अब हम दोबारा जा रहे हैं केबल लेने अपनी। तो गाइस ये रही केबल, जो मैं भूल गया था, मैं केबल निकालने आया हूँ। चले, दूसरी चाबी तो नहीं है, भगाते ले जाओ, इन पे ही नाम आ जाएगा। बड़ा हरामी हो बेटा।
ओह माय गॉड, आप ये कर सकते हो भाई, कर सकते हो? आप ये कर है सकते हो। दम, है तुम्हारे दम? करके दिखाओ भाई। I'm coming up, we'll have a ball. I'm sweet like a buttercup, you're a Barbie doll. Show them all what भाई एक ये भी टैलेंट है और एक ये भी टैलेंट है, दो टैलेंट। ये भाई भी मेहनत कर रहे हैं यार। 35 साल है। क्या हाल है भाई के? बड़े यूट्यूबर हैं। अरे यूट्यूबर चलो ओए चुप साले। एडिटिंग करने बैठेगा भाई, शुरू से लेके ना एंड तक एक बीप ऐड कर दो, पूरा नाम बी। अच्छा हमको सिखा रिया है। अच्छा मतलब तू ये कहना चाहता है कि अपने ब्लॉग में गालियां लाए, भाई गालियां लाए थोड़ा सा हमारी लगना चाहिए ना। एडल्ट कंटेंट बनाए हम। टीपी लो जाता है भाई, बिना गाली सुने यार, तुम समझ नहीं रहे बात यार। ठीक है। हर्ष बेनीवाल के फैन है भाई, भगवान है हमारे। रेडी नहीं होएगा। चल ले अब। ओह माय गॉड, लड़की तेरे को पसंद करेगी आज। ऐसे भी लगा। कैसे? सो गाइस बाइक अब हमने दे चुकी है सर्विस पे, हमारे पास थोड़ा बहुत टाइम था तो हम जा रहे हैं मॉल। पास में ही था मॉल सिटी वॉक जो साकेत में है। क्या? बग्गा की गाड़ी खड़ी है। बग्गे की गाड़ी खड़ी है। सो गाइस अब हम पहुंच गए हैं मॉल। कौन सा शोभर शॉप क्या करा था? वॉच ली थी। वॉच इस साइड है, इस साइड से स्टार। हेलो बड़ी, हाउ आर यू? लव यू, लव यू। स्माइल कर रहा है। स्माइल कर रहा है। क्या सिस्टम है? क्या सिस्टम है? क्या सिस्टम चल रहा है यहाँ? है वे शेर याद है? सब ओके सिस्टम चल रहा है यहाँ पे अभी। ये तो अपना फेस्टिवल है जापानी वाला। ये क्या है? नहीं यार, यहाँ थाईलैंड का है भाई ये। लो जी आ गए ਆਪਾਂ ਕੈਨੇਡਾ ਆ ਗਏ। ਕੈਨੇਡਾ ਤੇ नहीं गए, ਇੱਧਰ ही आ गए। ਸਾਡਾ ਕੈਨੇਡਾ ਆ ਰਿਹਾ। मेरा निक्के निक्के कनाडा मिलते हैं यहाँ। ਇੱਥੇ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਹੈਗੇ ਨੇ। आप क्या सीन का जाना है? भाई अब तुम जहाँ बोलो हम वहाँ जाएंगे। जहाँ बोलो। ओ माय गॉड, चला ऊपर चलते हैं। अरे ऊपर नहीं जाना चाहता मैं, अभी मेरी उम्र नहीं है ऊपर जाने की। कोई नहीं, हमने करना कुछ नहीं है, वेली पंती कर रहे हैं अभी। भाई अब कहाँ चल रहा है? Bro, let's go to Nike. You know, I only wear original stuff. ओ माय गॉड, I want some Jordans. जनपद में जाना, जल्दी चल रहे हैं, लेट रहेंगे। सुल्तान अबे रुक। सुल्तान क्या कर रहा है? यार ये बेइज्जती करवाते हैं हमारी हर जगह। चलो मुझे कुछ नहीं मिलता, कोई नहीं मिलते आपको। ओह माय गॉड, ट्रेन। ये क्या सिस्टम है? भाई क्या मैं ट्रांसफॉर्मर बन जाऊंगा आगे सुबह? कुछ बन जाएंगे। ये चलता भी यही रहेगा? चलता है भाई। ये चलेगा अभी ये? हो जाएगी, हिलेगा कैसे? नीचे टायर है ना। अच्छा लाएंगे अभी, रुक जा। ये चलाएंगे अभी, चलाना। ये तो पूछ रहा हिलेगा कैसे, हिलाएगा कैसे? ओए हट जा, ये बंद नहीं हुआ अभी। होएगा भाई होएगा। भाई ये तो चल रहा है अपने आप ही। फायर दु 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 दु। नहीं यार इसमें मजा नहीं आया है। गाड़ी नहीं बन रहा भाई। ये नहीं यार, ये स्वाद नहीं है। अब हम कहीं और चलेंगे यार। भाई हम यहाँ चलेंगे, देख एयर जॉर्डन देख के आएंगे। अब हम यहाँ चलेंगे इधर घूमने। बस अगर फ्री हुआ तो ही चलेंगे। इधर कुछ अच्छा लग रहा है। क्या चाहता है तू, क्या चाहता है? भाई जो हमारे
होते हैं ना बुजुर्ग को क्या ये ताजमहल ताजमहल ऐसे पकड़ लेते थे रुक जा इधर ही रह मैं तेरा निकाल रहा हूँ ऐसे जैसे बस थोड़ा इधर ना हाथ ला नहीं। सो गाइस अपना यहाँ पे घूमना हो गया और कैमरा हो गया हमारा ब्लर। 1 मिनट। हाँ अब ठीक है। सो अब हम जा रहे हैं घर पे वापसी और उसके बाद हमने लेनी है बाइक। फिर तेरे को छोड़ना है घर। हाँ भाई फिर इसको घर छोड़ना है देन उसके बाद हम चले जाएंगे अपने घर। गाइस अब हम आए हैं तंदूरी मोमोज क्या खाने। सो गाइस अब हम पहुंच गए हैं अपनी बाइक लेने। देखे सर्विस हुई है या नहीं हुई है अभी। सो गाइस अब फाइनली अब हमको अपनी बाइक मिल चुकी है। सो हम यहाँ से जा रहे हैं उदय के घर पे हेलमेट वगैरह लेने और उसके बाद हम निकलेंगे वापसी अपने घर की ओर। तो इसलिए वहाँ नहीं दिखा पाया आपको मैं क्योंकि यार वहाँ पे उनके रिस्ट्रिक्शंस वगैरह थे। अपने वर्कशॉप में नहीं अलाउ करते हैं तो ज़्यादा तो सर्विस नहीं थी इसमें। सेकंड सर्विस थी इस बाइक की। सो बस इसमें अभी इंजन ऑयल ही जो डला है और बाकी जो एयर फिल्टर ऑयल फिल्टर था वो सिर्फ क्लीन होता है। और बस बाकी परफॉर्मेंस बाइक की जब चलाऊंगा थोड़ा और तब पता लगेगी क्या चेंज आया। अभी स्मूथनेस तो आई है बाइक में अभी। बाकी और देखते हैं धीरे धीरे चलाएंगे। उदय कहाँ गया? अरे केला भाई तुझे जरूरत है भाई केला जी पे समझ रहे हो ना? सिनेमैटिक शॉट्स तो ले धीरे ये है ना प्यार लाइटिंग में तो चल ठीक है भाई मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट टाइम। बाय बाय। सो गाइस अब मैं पहुंच गया हूं अपने घर और यार हालत बहुत ख़राब हो चुकी है मेरी। काफ़ी थक गया। बढ़िया दिन रहा सही इंजॉय करा। अब मैं बना रहा हूँ अपने लिए मैगी यहाँ। सो मैं अभी बना रहा हूँ मैगी। सो गाइस मैगी बन चुकी है अब बस मैगी खाएंगे और रेस्ट करेंगे। सो यार आज का सीन मतलब सोचा था कि आपको बाइक की सर्विस दिखाऊंगा इसमें कैसे होता है क्या होता है। बाकी मैंने आपको बता ही दिया था। इसमें ज़्यादा कुछ खास नहीं। इंजन ऑयल चेंज हुआ ऑयल फिल्टर एयर फिल्टर वगैरह क्लीन हुआ है बस और कुछ नहीं। बाकी फिर हमारे पास यार उन्होंने ना मना कर दिया था कि यहाँ पे अलाउ नहीं है। तो हमने फिर बोला कि चलो हम पे टाइम है हम यहाँ पे करेंगे क्या। तो हमने बोला कि चल मॉल पास में मॉल चलते हैं वहाँ थोड़ी मस्ती मजाक करते हैं घूमते हैं। सो बस अब घर पहुँचा हूँ। सो आई होप आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। सो यू नो द ड्रिल। लाइक कमेंट एंड शेयर। बाकी मिलते हैं ऐसी किसी बढ़िया सी वीडियो में। टिल देन बाय बाय। और हाँ प्लीज़ लाइक कर देना वीडियो को और कमेंट ज़रूर कर देना। बाकी अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपसे। बाय बाय।